हे गाइस वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल यूनिपिक। आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे इफ़ेक्ट्स ऑफ नॉइज़ पॉल्यूशन। तो आइए हम स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहला पॉइंट है एक्सेसिव नॉइज़ इन द सराउंडिंग कैन लीड्स टू सीरियस हेल्थ प्रॉब्लम्स सच एज हाइपरटेंशन, लैक ऑफ स्लीप और इंसोमेनिया, एंग्जाइटी, लैक ऑफ मेमोरी, स्ट्रेस, इरिटेशन एंड इवन नर्वस ब्रेकडाउन। तो जो बहुत ज़्यादा एक्सेसिव नॉइज़ होती है हमारे आस पड़ोस में, हमारे सराउंडिंग्स में, उसकी वजह से काफ़ी सीरियस हेल्थ प्रॉब्लम्स हो सकती है। जैसे हाइपरटेंशन हो सकती है, इंसोमेनिया जब हमें नींद नहीं आएगी, तनाव हो जाएगा, मेमोरी हमारी क्या होगी, ख़त्म होने लग जाएगी, कमी, ठीक है, स्ट्रेस होने लग जाएगा, इरिटेशन होने लगेगी, हमारा नर्वस सिस्टम जो भी होगा वो ब्रेक डाउन होने लगेगा। तो ये सारी चीज़ें होती है। इट कैन लीड्स टू टेम्परेरी और परमानेंट हेयरिंग लॉस इन ह्यूमन बींग्स एज वेल एज एनिमल। तो इसकी वजह से टेम्परेरी भी हो सकता है हेयरिंग लॉस, परमानेंट भी हो सकता है ह्यूमन बींग्स में और एनिमल्स में भी, अगर एक्सेसिव नॉइज़ सुनाई दी हमें सराउंडिंग में। तीसरा पॉइंट है एक्सेसिव नॉइज लीड्स टू इंक्रीज ब्लड प्रेशर। इट इंक्रीजेज कोलेस्ट्रॉल लेवल इन द ब्लड एंड देयरफॉर इंक्रीजेज द चांस ऑफ कार्डियोवास्कुलर डिजीजेज इन द पर्सन। तो जो ज़्यादा नॉइज़ होती है उसकी वजह से ब्लड प्रेशर इंक्रीज़ होता है, कोलेस्ट्रॉल लेवल जो भी ब्लड में है इंक्रीज़ होता चला जाता है, जिसकी वजह से हमारा जो चांस होता है कार्डियोवास्कुलर डिजीज़ का, ठीक है, कार्डियोवास्कुलर डिजीज़ का, हार्ट डिजीज़ का, ये बहुत ही ज़्यादा हो जाता है पर्सन में। इफ साउंड इंटेंसिटी इज मोर देन 180 डेसिबल इट कैन लीड्स टू द डेथ ऑफ द पर्सन। अगर साउंड इंटेंसिटी क्या है कि बहुत ही ज़्यादा है, दैट इज़ मोर देन 180 डेसिबल, तो पर्सन की डेथ भी हो सकती है। तो ये बहुत ही डेंजरस है, तो हमें इस चीज़ का ध्यान रखना चाहिए। तो आई होप आपको इस वीडियो में इफ़ेक्ट्स पता चल गए होंगे नॉइज़ पॉल्यूशन के। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू।